ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋ ਅਣਖ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਖੜੇ ਹਾਂ ਮਾਲਵਾ ਬਿਲਟ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਲੁਧਿਆਣਾ, ਜਿੱਥੇ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ, ਸੁਪਨਿਆਂ ਦਾ ਘਰ, ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸੇਵਾ ਸੁਸਾਇਟੀ ਮਨੁੱਖ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਬਾਈ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਨਮੁੱਦੀ ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੀੜੇ ਪੈ ਚੁੱਕੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪੂਰਾ ਵੇਸਟ ਕਰਾਵਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਜੋ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਕਰ ਲੈਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਨੰਬਰ ਵੀ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਆਉਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਕੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪਤਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਆਇਓ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੱਲਬਾਤ। ਬਸ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਹ ਸੇਵਾ 2016 ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ, ਵੈਸੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਚੰਗੇ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਫਲ ਦਿੱਤਾ। 2016 'ਚ ਢਾਬਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ, ਢਾਬੇ 'ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆ ਕੇ ਪੈਰਾਲਾਈਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ, ਅੰਦਰੰਗ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਉਹਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਨਮਾ ਧਵਾ ਕੇ ਉਹਦੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਪਾ ਤੀਆਂ ਵੀ ਉਹਦਾ ਘਰ ਲੱਭ ਜਾਵੇ। ਉਹਦਾ ਘਰ ਲੱਭ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਪਰਿਵਾਰ ਆਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਲੈਟਰਿੰਗ ਬਾਥਰੂਮ ਉੱਪਰ ਹੀ ਕਰਦਾ, ਇਹਨੂੰ ਕੌਣ ਸਾਂਭੂ, ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਰ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀ, ਉਹ ਤੁਰਨ ਫਿਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਸਾਨੂੰ ਮਨ 'ਚ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਮਿਲੀ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਮਿਲੀ। ਚਲੋ ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਵੀਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਰਹਿੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਢਾਬੇ 'ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਆਉਣਾ, ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਹਾਲਤ 'ਚ, ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਪਾਣੀ ਕਰਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਖਵਾ ਦੇਣੀ। ਕੋਈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਰਹਿ ਪੈਂਦਾ, ਕੋਈ ਦੋ ਦਿਨ, ਕੋਈ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ। ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹੋਰ ਘਰ ਲੱਭ ਗਿਆ, ਉਹਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਆ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਗਈ, ਉਹ ਆਪਦੇ ਘਰ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਉੱਥੋਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹਾਂ। ਢਾਬੇ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਖੇਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਕੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦਾ ਘਰ ਬਣਾ ਲਿਆ। ਇੱਥੇ ਸਾਡੀ ਜੱਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਸੀਗੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ 600 ਦੇ ਕਰੀਬ ਮੈਂਬਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਵਲੰਟੀਅਰ ਸੇਵਾਦਾਰ ਰਲ ਕੇ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਮੈਂਬਰ। 3000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਮੈਂਬਰ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਠੀਕ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਜਾਂ ਐਡਰੈਸ ਲੱਭ ਲਏ ਗਏ ਨੇ। ਅਤੇ 600 ਦੇ ਕਰੀਬ ਮੈਂਬਰਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸੰਸਕਾਰ ਇੱਥੇ ਪਿੰਡ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਭੋਗ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਚ ਹੁਣ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਬੱਚੀਆਂ, ਬਾਪੂ ਬਜ਼ੁਰਗ, ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਸਾਡੀਆਂ, ਨੌਜਵਾਨ ਵੀਰ। ਬਾਈ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਜ ਹੈ,
अपना समाज हुण इन्ना क्यों पिछे हट गया भी आपां नूं इहो जिहियां चीज़ां दी नौबत ही ना आवे। भाई आधुनिक युग आ, हर बंदा अपनियां महत्वकांक्षावां इन्नियां वा, वड्डियां कोठियां, वड्डे कारखाने, वड्डियां वड्डियां कारां, इहदे करके बहुत सारे रिश्ते साडे किते ना किते असीं दफन करते आ। बहुत सारिया साड़िया मॉरल वैल्यू से जिहड़ियां असीं एक दूजे नाल खड़दे सी। अगे लोग सोचते सी यार मेरे पिंड दी धी आ, इह मेरे पिंड दा नौजवान आ, इह मेरे गोत दा वा, इह मेरी जात दा वा, इह मेरे पंजाब दा वा। इस लैवल तक लोग एक दूजे की मदद करते सी। हुण लोग अपने नूं भी नहीं पुछदे, हुण अपने खून की भी पड़ताल नहीं करते। हुण कई वारी माँ प्यो भी हुंदा, भैन भरा भी हुंदे आ, बंदे सानूं आके कहिंदे वी तां लवारस है जी, इहदा कोई नहीं हैगा। बहुत बापू जी हो रहे है इत्थे है, हुण इह समाज नूं इस की तुसीं दसना चाहुंदे हो कि अपने समाज नूं लोड़ है जी, वी इह चीजां आपां नूं करनियां ना पैण। भाई जी तां सानूं खुद नूं अपने आप ही बदलाव करन दी लोड़ है, इह जिहियां संस्थावां दी लोड़ नहीं पैणी चाहीदी सानूं। सानू बहुत सारे लोग एप्रीशिएट करते हैं, बहुत सारे लोग सपोर्ट करते हैं, पर मैं पिछले 8 साल का जोड़ा साडा तजर्बे असी नोट किया भी ये साड़ी कितना कितने कमजोरी है। अज जे घर बने इदा के सुपन के घर जिते इदा के बापू बजुर्गों बच्चों रहना पै रहा, बच्चा किसी ने घर च जमया पालिया, 3 भैणों का कला भरा हरिद्वार रहने वाला बच्चा, बाप डाक्टर आ पेशे तो, पर उन्होंने देखा भी ये जिवें जिवें तकड़ा हो रहा, बड़ा हो रहा, मंदबुद्धि या काबू च नहीं आता, सांभिया नहीं जाता, संभालने की बजाय अपनी जिम्मेवारी तो भज गए। हरिद्वार तो लुधियाने ट्रेन चढ़ा के इतने छड़ के भज गए। 2016 सानू मिल गया, उत्थों सानू जो मिलया इहदा इलाज करवाउणा शुरू किया, इहदी केयर, साडा इह पुत्तां वर्गा साडा इन्ना प्यार करता, कोई दुख नहीं दिंदा सानू। 2019 इहदा घर लभ गया, लोगों ने आंढ़ियां गुआंढ़ियों ने पछाण लिया भी इहदा डाक्टर दा मुंडा। वह आए देख के मुड़ गए, कहिंदे जी तुसीं वधिया संभालदे आ, तुसीं रख लो इहनूं, असीं संभाल नहीं सकते, कहिंदे असीं तां आप छड्डिया। मतलब 3 भैणां दा भरा, एड्डी कोठी है 3 मंजिली, उहदे च 3 जवाई रहिंदे आ, उहदे उहनें घर जवाई रख ले, पर उहदा जम्मिया होया पुत्त सुट्टता। इत्थों आपां अंदाजा ला सकदे हां वी अज दा इंसान किन्ना खुदगर्ज हो गया। इदां ही आ साडा रबदीप सिंह, इहदा नाम बच्चे दा, इहदा अज तक पता ही नहीं लग्गिया, नाम भी असीं रख्या इहदा रबदीप, माँ बाप ने पालिया पोसया, पुत छड़ता उहदा। मतलब ये कमियां किहदे च आ, ये कोई ना तां सरकारां आ के सानूं कहिंदियां वी तुसीं आपदे पुत नूं छड्ड दो, ना सानूं सरकारां जां ना कोई माड़े लोग जिन्हां नूं असीं माड़ा कहिंदे आ वो आ के कहिंदे वी तुसीं आपदे माँ बाप नूं घरों कढ दो। कमियां साडे च वी आ, ये गल अलग आ वी 75 साल सानूं आजाद होया नूं हो गया, सानूं अज एक दवाई भी नहीं कितें सरकार वल्लों फ्री मिल रही, कि अज सानू कितें एजुकेशन भी नहीं मिल रही जिते असीं बच्चों पढ़ा लिखा सकी। चाइना वर्गियां कंट्रियां सब तो क्यों अगे ने, क्योंकि वो अपने धरती ते जम्मे बच्चे की एजुकेशन बिल्कुल मुफ्त कराउंदे, वो अपने देश दे विच जम्मे हुए इंसान की समाजिक प्रणाली नूं बड़ी नेड़े हो के देखते हैं, उहदा इलाज वास्ते, उहदे हैल्थ इशू वास्ते सरकारां काम करदियां। साढ़े बस एक वोटां की राजनीति है, वोटां के समय जाके बहुत सारिया एक्टिव हो जाएं संस्थावां, बहुत सारिया एक्टिव हो जाएं इस तरह दियां कंपनियां काम कर दियां, लोगों को लोक लुभावने उदां दे सब जवाक दिखा के वोटां लैके 5 सालों लिए फिर गायब हो जाते। कितने ना कितने जी अपनी सरकारां भी इन्हां बारे सोचण, बिल्कुल जी शायद कोई नौबतां इह घट जाण। सानू अवेयरनैस की लोड़ आ, साढ़े समय के नाल जे अज कुछ बदलाव होए आ, साढ़े पिंडां च दीवान लगते सी, धर्म प्रचार दियां कमेटियां सी पिंडां च प्रचार कर दियां सी, सानू रूप बसंत सरबण पुत साहिबजादियां दे बारे च सानू कहानियां सुनाईयां जांदियां सी, सानू बचपन तो ही वो चीज़ां दसियां जांदियां सी भी सही ते गलत की है। पर अज ना तां दादियां नानियां कोले लिटरेचर रहा भी वह बच्चों नूं दे सकन, ना स्कूलों के लिटरेचर जिहड़ा बच्चों नूं सही गलत की पहचान करा सकन। सरकारां दा फर्ज बनदा भी वह इदां दे अवेयरनैस कैंप लगन, साडे बच्चों स्कूलों कालजों के इंसानियत नाल जोड़िया जाए, उन्हां नूं उन्हां दीआं मॉरल वैल्यूज़ बारे दस्या जाए, तां जो वो अपने आने वाले जीवन च इस चीज़ नूं अपना सकन, तां इदां दीआं तस्वीरां सानूं देखण नूं ना मिलन। फेलियर आ
साडा खुद का भी साडे सिस्टम का भी साडी धार्मिक जथेबंद जमात का भी क्योंकि चाहे वह हिंदू आ सिख आ मुस्लिम आ कोई भी आ मतलब सानू गुरुआ ने तो साडे पीरां पैगंबरां ने तो यही सिखाया भी इंसान के अंदर ही रब वसदा इंसानियत की सेवा सब तो उत्तम सेवा पर असी कद भुल गए क्योंकि सानू दसण वाले ने दसना बंद करता सानू समझाउण वाले ने समझाउणा बंद करता अज जे साडे प्रचारकां दी तुसीं प्रचार सुनो यूट्यूब ते चले जाओ जां कितें भी वो अद्धी उन्हां दी स्पीच इस गल ते निर्भर करदी आ भी उन्हां नू माड़ा किहने कहता वो आपदे बारे गल करी जांदे मैनू फलाने ने ऐ कहता मैनू धमके ने ऐ कहता ना वो गुरु की गल करदे आ ना गुरु के उपदेश की गल करदे आ ते साडे बच्चे सिख की रहे फिर उही सिख रहे ने वो आपस में ही असं छित्रो छित्री हो जाने इस करके समाज की कहना चाहते की लड़ है हम आप की करना चाहिए आने वाले टाइम च बच्चों किमें रखना चाहिए किमें उन्होंने बुजुर्गों की सेवा करनी चाहिए है हम की यह कमियां जो समाज में दूर करनी चाहते भाई जी कमियां खुद च ही आ असं अपने बड़िया की रीस करिए असं अपने दादे पड़दाद्या वर्गे बन जाइए कुछ बदलने की लड़ नहीं जो साडे दादे साडे पड़दादे करते ना असी उन्हां दी रीस कर लिए बाकी सब कुछ ही बच आया उन्होंने समय से क्यों नहीं सी क्योंकि वो चंगा करते वो बांह फटते गरीब से गऊ की रक्षा करते तो अज सानू उदा दसते हुए राह नक्श बिल्कुल वो चीज़ सानू देखने की लड़ है समझने की लड़ बहुत बहुत शुक्रिया वाहे खालसा वाहे हाँ हाँ वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह ਖਰਚਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਉਹ ਪ੍ਰਤਾਪ ਲੈ ਗਿਆ 100 ਰੁਪਈਆ ਜਿਹੜਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੂੰ ਕਿਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੱਟ ਕੇ ਲੈ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਗਏ ਦੋ ਸੰਗਰੀਆਂ ਤੇ ਫਿਰ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਤੂੰ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਘਰੇ ਜਾਣਾ ਕਿ ਆਪਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਮਿਲੀ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਈ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਅੱਛਾ ਜੀ ਪੋਤੀਆਂ ਦਾ ਵਿਆਹ ਮੇਰਾ ਠੀਕ ਹੈ ਰਾਜੇਸ਼ਾ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਮਾਰ ਦੇ ਪਸੀਨਾ ਇਹ
ना जी ना पैर ही हाथ लाओ जी, अब तो छोटे हैं।